अगर आप रात को गलती से भी नाखून काटते हैं तो आप सोच भी नहीं सकते कि क्या होगा। चलो मैं बताता हूँ क्या होगा। जब आप रात को नाखून काटोगे तो कोई न कोई आपको जरूर टोकेगा और कहेगा कि रात में नाखून मत काटो, नहीं तो घर में गरीबी आएगी। हाँ, ज्यादातर लोग तो यही कहते हैं, लेकिन आपको बता दूं अल्लाह ताला पाक साफ रहने वाले लोगों और पाकी को पसंद करता है। यहाँ तक कि इस्लाम में तो साफ सफाई को ईमान का आधा हिस्सा माना जाता है, इसलिए रात में भी नाखून काट सकते हैं आप, क्योंकि कुछ काम दिन के करने के होते हैं और कुछ काम रात के, इसलिए आप दिन में काटे तो और बेहतर है। जुम्मे के दिन नाखून काटना तो सुन्नत तरीका है, लेकिन नाखून ज्यादा बड़े हो जाएं तो किसी भी दिन काट सकते हैं, इसलिए रात को नाखून काटने से भी कोई गरीबी नहीं आती। फिलहाल आप में से कौन कौन जुम्मे के दिन नाखून काटता है, लाइक कमेंट करके जरूर बताएं।